अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। अमेरिका की पॉलिसी बड़ी वाज़ेह है। जब उनका किसी चीज से दिल भर जाए या उन्होंने किसी जगह हमला करना हो तो फिर दाइश का लफ्ज बहुत सुनने में आना शुरू हो जाता है। शाम के अंदर अगर कुछ कार्रवाई उन्होंने करनी हो तो दाइश बहुत जोर शोर से उसका जिक्र आना शुरू हो जाएगा। इराक के अंदर अगर आपने मार धाड़ करनी है तो दाइश का अचानक बहुत जोर शोर होगा। दाइश मौजूद है, लेकिन दाइश का हुलूला उसी वक्त उठता है जब अमेरिका का इरादा होता है कि वो किसी भी चीज से पीछे हट जाए या उसमें उसने कोई कार्रवाई करनी हो या कोई फौजी कार्रवाई करनी हो तो वो फिर दाइश का नाम इस्तेमाल करते हुए वहां बहुत शिद्दत से इसका नाम इस्तेमाल करके कार्रवाई करती है। तो अब दाइश का नाम ईरान अमेरिका के अंदर दोबारा सुनाई दे रहा है। और ये सुनाई क्यों दे रहा है कि अमेरिका ने वेलकम एलाइज प्रोग्राम के तहत जो अफगान नेशनल्स को अपने मुल्क वापस बुलाया था, यानी कि अपने मुल्क में बुलाया था, तकरीबन 18,000 ऐसे अफगान नेशनल्स थे जो नेटो फोर्सेस के साथ मिलकर काम करते रहे थे, उनकी फैमिलीज भी अमेरिका आ गई थी। तो एक अंदाजे